और दुनिया में किसी को कुछ समझाना नहीं है, एकदम नहीं। हमारे पास इतने लोग आए कहे आप कुछ बोलिए अपनी सफाई में। अरे भैया सब मैंने किया है, सफाई किसी को नहीं देनी। जो भी मेरे बारे में जो कह रहा है वो सब सही है। तुमको मुझसे फायदा लेना है ले लो और निकल लो, और मेरे बारे में जानने की कोशिश मत करो। नहीं, वो लड़की कह रही थी कि आप गुंडे हैं, मैं डाकू हूं।